हेलो व्यूवर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं पूजा लूथरा और आज मैं आपको बताऊंगी स्नोरिंग यानी खर्राटों की समस्या से छुटकारा पाने के कुछ आसान घरेलू उपाय और नुस्खे। दोस्तों, जब श्वास नली में किसी रुकावट के कारण सांस लेने में तकलीफ होती है तो खर्राटे निकलते हैं। खर्राटों के कई कारण हो सकते हैं, जैसे श्वास नली में सिकुड़न, ठंडा मौसम, ठंडी चीज़ों का ज़्यादा सेवन या फिर गले में किसी तरह का इन्फेक्शन या संक्रमण। आइए जानते हैं खर्राटों की समस्या से छुटकारा पाने के कुछ आसान से घरेलू उपाय। पहला उपाय है ऑलिव ऑयल यानी जैतून का तेल। दोस्तों, जैतून के तेल में एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ होते हैं। ये रेस्पिरेटरी पैसेज के टिश्यूज़ को रिलैक्स करता है और स्वेलिंग को रिड्यूस करता है। रोज़ रात को सोने से पहले आप 1 चम्मच जैतून के तेल में 1 चम्मच शहद मिलाकर पीजिए। आपको खर्राटों में काफ़ी रिलीफ मिलेगा। दोस्तों, इलायची भी रेस्पिरेटरी पैसेज की ब्लॉकेज को खोलने में काफ़ी इफ़ेक्टिव रेमेडी है। आपको करना क्या है, 1 ग्लास गर्म पानी में आधा चम्मच इलायची पाउडर मिला लीजिए और इस मिक्सचर को सोने से 30 मिनट पहले रोज़ पीजिए, बहुत फ़ायदा होगा। अगला उपाय है टर्मरिक यानी हल्दी। हल्दी हमारे शरीर के लिए एक नेचुरल एंटीसेप्टिक और एंटीबायोटिक का काम करती है और नेसल पैसेज की इन्फ्लेमेशन को कम करती है, खर्राटों को रोकने का काम करती है। रोज़ रात को सोने से पहले 1 ग्लास गर्म दूध में 1 चम्मच हल्दी डालकर पीजिए। कुछ ही दिनों में खर्राटों की प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। नेक्स्ट रेमेडी इज़ गार्लिक यानी लहसुन। अपनी कुकिंग में लहसुन का प्रयोग ज़रूर कीजिए और रात को सोते समय लहसुन की 2-3 गिरियाँ चबाकर खा लीजिए और उन्हें खाने के बाद ऊपर से पानी पी लीजिए। नींद भी अच्छी आएगी और खर्राटे भी नहीं आएंगे। इसके अलावा आप कमर के बल ना सोइए, साइडवेज सोइए। सोते समय आपका सिर बेड से 4 इंच ऊपर होना चाहिए। इसके लिए आप एक्स्ट्रा पिलो का यूज़ कर सकते हैं। अल्कोहल और सिगरेट स्मोकिंग बिल्कुल मत कीजिए, ये भी खर्राटों का कारण हो सकते हैं। और यदि आप ओवरवेट हैं, आपका वज़न बढ़ा हुआ है, तो अपना वज़न घटाइए, क्योंकि जो लोग ओवरवेट होते हैं उनके थ्रोट में मौजूद एक्स्ट्रा टिश्यूज़ स्नोरिंग यानी खर्राटों का कारण बनते हैं। तो ये थे स्नोरिंग यानी खर्राटों को दूर करने के कुछ घरेलू उपाय और नुस्खे। आप इन उपायों में से कोई भी 1 या 2 उपाय अपनी सुविधा अनुसार चुन सकते हैं और उसे यूज़ कर सकते हैं। प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेकर मैं आपके पास फिर आऊँगी। तब तक के लिए स्टे हेल्दी, always be happy and take good care of yourself. Thank you for watching my video. Bye.